हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब। मेरी तो तबीयत ही ख़राब हो गई। मुझे तो फीवर हो गया। आगरा से आई हूँ, तब से बीमार हो गई। सर्दी जुकाम खांसी फीवर 2 और 3। 2 दिन से तो ना नहाना हुआ ना पूजा पाठ हुई। समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। दवाई तो ले रही हूँ, डॉक्टर को भी दिखाया। 1-2 दिन टाइम लगेगा। हेलो फ्रेंड्स, ये आ गई खिचड़ी, चटनी, पापड़। हस्बैंड गरम गरम खिचड़ी बना के लेके आए हैं और ये है दवाइयाँ, वो गरम पानी। सेहत का पूरा ख्याल रखती हूँ, फिर भी थोड़ा जल्दी बीमार पड़ जाती हूँ। वीक है बॉडी मेरी। कोई नहीं, ठीक हो जाऊंगी। आप लोग प्रे करना, सुबह तक कोशिश करूंगी ठीक होने की। और दोस्तों, मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें।